दोस्तों, आज मैं अनिल मिश्रा, आयुर्वेदिक हेल्थ एडवाइजर AWPL उपस्थित हूं मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी सिंगरौली गोरबी में, जहां पे अपनी संस्था AWPL के कुछ बेहतरीन प्रोडक्ट का शानदार रिजल्ट हमारे बीच में आया है। हमारे बीच में जो रिजल्ट आया है वो लीवोडॉग, त्रिफला रस, तुलसी और कफ डॉग का है। और रिजल्ट मिला है, हमारे साथ में है राधे श्याम बैस जी, जो कि गोरबी से ही हैं। और सर को लीवर की, गैस की और खांसी, ये 3 समस्याएं एक साथ थी। और नो डाउट ये एलर्जी का क्षेत्र है, यहाँ पे जो बीमारी होती है जल्दी ठीक नहीं होती है ना। तो आइए जानते हैं सर को क्या प्रॉब्लम थी, कब से थी और कितना समय इस्तेमाल किया गया तो ये बेहतरीन रिजल्ट आया है। नमस्कार राधे श्याम जी, आपको क्या समस्या थी? यही गैस, खांसी, लीवर। गैस, खांसी और लीवर, हाँ, तीनों चीजें। कितने वर्षों से थी ये? तो ज्यादा नहीं, अभी मान लो 6 महीने तक चल रहा है। 6 महीने से थी, है ना। तो खांसी भी 6 महीने से? हाँ, नहीं, खांसी तो अब उससे पहले 2-1.5 महीने तक। अच्छा। ये आपका दवा खाने से हमको पूरा सही हो गया। खांसी और जलन अभी चल रहा है। ओके। तो आपने ये थोड़ा सा जोर से बताइएगा, इसके लिए आपने कौन कौन सी दवाइयाँ इस्तेमाल की हैं? ये दवाइयाँ हैं? हाँ, ये दवाइयाँ हैं, ये वो नहीं। अच्छा, ओके। तो सर को खांसी, पुरानी खांसी हो चुकी थी, उसके लिए कफ डॉग इस्तेमाल किया गया। लीवर की समस्या और पेट में यहाँ जलन होती थी गैस के कारण, सर ने लीवोडॉग इस्तेमाल किया है, त्रिफला रस इस्तेमाल किया है, तुलसी और कफ डॉग। अभी आपको कितनी राहत है, कितना आराम है? थोड़ा सा जोर से बताएं। 80%। ओके। कितने महीने आपने इस्तेमाल किया? 15 दिन। बस 15 दिन। तो ये 15 दिन में आप जो लोग सुन रहे हैं समझ सकते हैं कि जो प्रॉब्लम पिछले 6 महीने से थी या और भी ज्यादा समय से थी, 15 दिन, जबकि हमारा ये जो कोर्स है हम खुद ही कहते हैं कि कम से कम 2 महीने के लगभग, है ना। 15 दिन में 80% आपको आराम है, तो बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट है। अच्छा, ये दवाइयाँ आपको किसके माध्यम से मिली? सर के माध्यम से। दोस्तों, जो लोग गोरबी में हैं और जो लोग सर को जानते हैं, आप हैं राम सहाय पटेल जी, जो कि गोरबी से हैं, बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं, बहुत सारे लोगों की जिंदगी में हेल्थ और वेल्थ जोड़ रहे हैं। साथ में सर की टीम में है, एक टीम वर्क, कोई आगे है और कोई पीछे है, ये पूरी टीम बैठी हुई है गोरबी से। आप हैं प्रहलाद जी, जो कि राजस्थान कुचामन से हैं और गोरबी में रहते हैं। आप हैं कन्हैया लाल प्रजापति जी, जो देवसर सीधी से सिंगरौली। साथ में गणेश सर रीवा से हैं, NCL से रिटायर्ड हैं और इस मिशन में कार्य कर रहे हैं। संगीता जी हैं आपके गोरबी से, और यंग पर्सन है अश्वनी पांडे जी। आप में से जो लोग वीडियो के माध्यम से सुन रहे हैं, इस मिशन में हर मर्ज की दवा है। ओके, कोई भी बीमारी है उसका इलाज है। तो किसी को किसी भी प्रकार की लाइफ स्टाइल डिजीज होती है तो आप में से सभी से संपर्क कर सकते हैं, ले सकते हैं और अपनी जिंदगी को और अपने स्वास्थ्य को बेहतर बना सकते हैं। आप समझ सकते हैं, हम ये कहते हैं 2 से 3 महीने का कोर्स चलेगा, और हमने सर से कई बार पूछा, सर झूठ मत बोलिएगा, है ना, सच बोलिएगा। तो अगर 15 दिन में 80% रिजल्ट है तो मैं समझता हूं कि 2 महीने में तो प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। तो आपसे कहना चाहूंगा, जरूर अपनी प्रॉब्लम को पूरा खत्म कीजिए, कोर्स को कंप्लीट कीजिए, है ना, पूरा करेंगे। ओके। अच्छा, जो संस्था ये दवाइयां बनाती है उसको क्या कहना चाहेंगे? यही कहना चाहेंगे कि आप बनाते रहिए और देश भक्तों को सेवा में लगाइए और अच्छा करके आपके पास मिलते रहेंगे जी। चलिए, सबको हेल्थ मिले और सबको वेल्थ मिले। ठीक है दोस्तों, थैंक यू। यूज करिए और